नमस्कार। मैं हूँ वैद्य आलोक अग्रवाल, वृंदा आयुर्वेदा, रोहिणी, दिल्ली से। आज का हमारा विषय है कफ। कफ क्यों बनता है और जब इससे संबंधित कोई भी रोग होता है तो व्यक्ति चिकित्सक के पास जाता है और अपनी जांच भी कराता है और चिकित्सक से परामर्श भी लेता है। लेकिन यदि हम बात करें कि कफ बनने का कारण क्या है, जब डाइजेशन वीक होता है और एंजाइम की डेफिशिएंसी होती है, लंबे समय तक भोजन पेट में सड़ता है, उसी भोजन की सड़ने की वजह से पित्त दूषित हो जाता है और पित्त जब दूषित हो जाता है तो कफ का निर्माण होता है। वही जमा हुआ पित्त कफ के रूप में बदल जाता है और कफ जब नया होता है तो वो सफ़ेद होता है, थोड़ा पुराना हो जाता है तो वो पीला हो जाता है, और जब लंबे समय से दूषित कफ लंग्स में रहता है तो वह कालेपन पे आ जाता है। और जब कई वर्षों तक ये पड़ा रहता है तो वही कफ गांठें बन जाती हैं और बहुत ही काला हो जाता है। जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा खांसी करता है तो बड़ी ही मुश्किल से कष्ट के साथ वो गांठें कफ की निकलती हैं। लक्षण की अगर बात करें तो हम कैसे अंदाज़ा लगाएं कि हमारे जो लंग्स हैं, हमारी छाती में कफ जम रहा है। हमें सांस में भारीपन होगा और खांसी जो है ना वो शुरू हो जाती है। पहले कम होती है खांसी, फिर ज़्यादा हो जाती है और छाती में हमेशा ऐसा लगेगा कि वो कुछ ना कुछ रखा हुआ है और सांस लेने में भी कष्ट होगा। तो ये इसके लक्षण हैं। और यदि हम सावधानी की बात करें तो सावधानी में हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम बासी भोजन ना करें, जंक फूड ना लें और तेज मिर्च मसाले वाला जो भोजन है वो ना करें। बाहर जाने के बाद व्यक्ति रात के समय अगर दही का इस्तेमाल करता है, आइसक्रीम का इस्तेमाल करता है या कोई ठंडी चीज़ छाछ लस्सी वगैरह रात को लेता है तो वो गलत है। उसकी वजह से कफ और बढ़ता है और चेस्ट में स्वेलिंग के भी सिम्टम बन जाते हैं। श्वसन तंत्र भी इससे प्रभावित हो जाता है। तो ये सावधानियां हैं कि ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और पेट में यदि कोई चीज़ सड़ रही है, आपको ऐसा लगता है, आपको गैस, एसिडिटी, कब्ज ऐसा बढ़ता जा रहा है, तो आपको वो ध्यान रखना है और कोशिश करके पेट को साफ करना है। और यदि हम इसकी होम रेमेडी की बात करें तो घर में आप स्टीम इस पे ले सकते हैं। स्टीम लेने से कफ निकल जाता है। और हल्दी यदि आप डाल लें स्टीमर बॉक्स में तो वह भी आपके लिए उपयुक्त है। छाती पर तिल का तेल लगा सकते हैं, उससे भी कफ जल्दी निकल जाता है। वृंदा आयुर्वेद पर इसकी प्रॉपर चिकित्सा है और इस चिकित्सा का आप लाभ ले सकते हैं। हमने कफ के लिए, श्वसन तंत्र को ठीक करने के लिए, सांस के रोगियों के लिए, दमा के रोगियों के लिए, अस्थमा के रोगियों के लिए, खांसी, निमोनिया, पुरानी खांसी, काली खांसी, इसके लिए भिन्न भिन्न प्रकार